मात्र 1 महीना हुआ है इस बीपीएल कंपनी का एसी को लिए हुए और इसमें प्रॉब्लम आ गया साउंड का। तो कस्टमर से जब हम फोन में बात किए तो वो बताएं कि फस फस की आवाज आ रहा है। तो उसी समय हम समझ गए क्या प्रॉब्लम होगा। तो चलिए आप सभी को भी दिखा देते हैं दिक्कत आखिर है क्या इसमें, फस फस का जो आवाज आ रहा है इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो प्रॉब्लम ज्यादा कुछ बड़ा है नहीं, प्रॉब्लम इसका जो जाली होता है फिल्टर वो पूरा चौकड़ा था। यहाँ पे देखिए दिख रहा है वीडियो में, इसी से जो एयर होता है वो सक नहीं कर पा रहा है, इसीलिए जो हवा होता है वो फस फस के कट कट के आ रहा है। ठीक है, गंदा हो गया इसी के कारण। तो चलिए इसको निकालते हैं और क्लीन करके लगा देंगे फिर से। फिल्टर चौक हो गया था इसीलिए हवा नहीं आ रहा था, इसी का प्रॉब्लम था। बाकी कूलिंग कॉल ये सब देखिए पूरा नया है क्योंकि 1 महीना पहले ही एसी इंस्टॉल हुआ है। तो देखिए क्लीन करने के लिए बाहर ले आए, क्लीन भी हो रहा है और देखिए दिखाते हैं आप सब। देखिए कितना मोटा परत जमा हुआ है जो कि वीडियो में भी दिख रहा है आप सभी को। तो बढ़िया से क्लीन कर दिए, देखिए जैसे नया में था वैसा ही फिर से हो गया, एकदम चमचमा रहा नया जैसा। मैम अभी ठीक हो गया ना? पहले बहुत आवाज कर रहा था ना। हाँ तो गंदा ही हो गया था, इसका कारण वो आवाज कर रहा था।